खबर के प्रायोजक हैं गरुड़ा कंस्ट्रक्शंस एंड इंजीनियरिंग प्राइवेट लिमिटेड। मुंबई अहमदाबाद के बीच शुरू किए जाने वाली देश की पहली बुलेट ट्रेन परियोजना को आगे बढ़ाने में सरकार को तमाम तरह की परेशानियों से दो चार होना पड़ रहा है। चंद दिन पहले ही गुजरात के 1000 किसानों ने गुजरात हाई कोर्ट में हलफनामा दायर कर परियोजना का विरोध किया है। मुख्य न्यायाधीश आर सुभाष रेड्डी और न्यायमूर्ति वीएम पंचोली की एक खंडपीठ हाई स्पीड रेल परियोजना के लिए जमीन अधिग्रहण को चुनौती देने वाली 5 याचिकाओं पर सुनवाई कर रही है। इन याचिकाकर्ताओं के अलावा 1000 किसानों ने हाई कोर्ट में अलग से हलफनामा देकर कहा कि केंद्र की इस महत्वाकांक्षी 1.10 लाख करोड़ की परियोजना से काफी किसान प्रभावित हुए हैं और वे इसका विरोध करते हैं। दूसरी ओर महाराष्ट्र के पालघर जिले के किसान भी इसका जोरदार विरोध कर रहे हैं। इस बीच महाराष्ट्र के वित्त मंत्री सुधीर मुनगंटीवार ने इसे महत्वाकांक्षी योजना बताते हुए देश के विकास के लिए जरूरी बताया है। उन्होंने दावा किया कि केंद्र सरकार इसमें आने वाली तमाम समस्याओं का हल तलाश लेगी। नहीं, ये बात मुझे पता नहीं है, मगर ये केंद्र सरकार देखती है। अगर जायका ने कोई फंडिंग रोका होगा तो कोई तांत्रिक कारण होगा, वो केंद्र सरकार उसको निपटाएगी। जायका कोई ऐसा अपना कोई फंडिंग लटकाएगी या रोकेगी, ऐसा मुझे नहीं लगता। जायका ने ही पेशकश की है तो ऐसा कोई प्रश्न उपस्थित नहीं होता। मुझे लगता है कि हम इंतजार करें। बुलेट ट्रेन का निर्माण की जो बात कही है वो बुलेट ट्रेन होगी, जनता के हितों के लिए होगी, हमारी आर्थिक व्यवस्था की गति बढ़ाने के लिए होगी, हमारे राष्ट्र का सम्मान बढ़ाने के लिए। हम बाकी देशों के साथ जब तुलना करते हैं तो हमारा भी राष्ट्र कोई बातों में पीछे नहीं है, इसलिए होगी। जायका इस विषय में जो भी निर्णय करेगा केंद्र के साथ मिलकर करेगा। आपको बता दें कि जापान में बुलेट ट्रेन 300 किलोमीटर की रफ्तार से दौड़ती है और सुरंग के अंदर ट्रेन की लाइन के ठीक बगल में बैठे होते हैं लोग। सांसें रोककर वे इस दिल दहला देने वाले अनुभव से गुजरते हैं। ये लोग जापान में बुलेट ट्रेन का रख रखाव करने वाले कर्मचारी होते हैं, जिन्हें खास तरह के प्रशिक्षण से गुजरना पड़ता है। मुंबई से विनय दुबे, खबरदार।